الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن لم يعمل بسنتي فليس مني صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين کہ میلاد نبی ہو قرآن کی تلاوت کی جائے نعت شریف پڑھی جائے بیان کیا جائے تو مرد ہو یا عورت یا بچے ہو سب کو بغور سننا چاہیے تاکہ محفل کا جو اصل مقصد ہے برکت حاصل کرنا اور بیان سن کر کے کچھ قبول کر کے اس پر عمل کرنے کے بعد اپنی دنیا اور آخرت بنانا ہے تو وہ صحیح طریقے سے ہمیں حاصل ہو سکے جب ظاہر سی بات ہے آپ غور سے سنیں گے دل لگا کر سنیں گے آپ کے ذہن و دماغ پر یا دل پر کوئی بات اثر کرے گی تب آپ اس کے مطابق چلنے کی کوشش کریں لیکن آپ نے سنا لیکن آپ کے دل میں یا دماغ میں کوئی بات بیٹھی رہی یا سنا اور ایک کان سے سنا دوسرے کان سے نکال دیا تو پھر بزم میں آنے کا جو اصل مقصد ہے وہ آپ کا فوت ہو رہا ہے لہذا آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جب بھی میلاد نبی ہو یا پروگرام ہو نعت خوانی ہو بیانات ہوں تو اس کو غور سے سنیں اور سن کر عمل کرنے کی کوشش کریں ایک بار درود پاک پڑھ لیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ حضرات محترم اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو پیدا کیا اور اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں پیدا کی لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے معظم اور مکرم اور اعلیٰ اور فضیلت والا انسان ہی کو بنایا انسان کو پیدا کیا تو فطرتی طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک انسان کے اندر بہت ساری عادتیں ودیت فرمائی کہ انسان فطرتی طور پر اس کے اندر وہ ساری چیزیں پائی جاتی ہیں مثال کے طور پر اللہ تبارک و تعالی ہر انسان کو اسلام کے ساتھ پیدا کرتا ہے خواہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو یا کسی بھی دنیا میں کہیں بھی پیدا ہوتا ہو تو وہ انسان فطرت کے مطابق اسلام پر پیدا ہوتا ہے پھر اب گھر کا ماحول جیسا اسے ملتا ہے اسی اعتبار سے وہ یہودی ہو جاتا ہے یا نصرانی ہو جاتا ہے یا کافر اسلام سے نکل جاتا ہے یا ہندو ہو جاتا ہے یا کسی طرح کا بہرحال وہ مذہب اختیار کرتا ہے تو فطرتی طور پر وہ تو اسلام پر پیدا ہوتا ہے لیکن ماحول اس کو جیسا ملتا ہے اس اعتبار سے وہ مذہب اختیار کر لیتا ہے اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فطرتی طور پر ایک انسان کے اندر خواہش رکھی ہے کہ جب وہ انسان اس عمر تک پہنچتا ہے تو اسے اس بات کا احساس ہوتا ہے خواہ مرد ہو یا عورت کہ اس کے زندگی کا کوئی ہمسفر ہونا چاہیے وہی پر اللہ تبارک و تعالیٰ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی حضور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق یہ ذمہ داری ہو جاتی ہے گارجن پر کہ وہ اپنے بچے کی وقت پر شادی کر دے اور
अपने बच्चे की भी इसी तरह वक्त पर शादी कर दे ताकि हालात और माहौल बिल्कुल बेहतर रहे। कोई लड़का गलत कदम उठाकर अपनी इज्जत को बेकार ना करे, कोई लड़की अपने गलत कदम उठा करके अपने माहौल को, अपने गांव और इलाके के माहौल को खराब ना करे। इसी वजह से अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है वअनकिहुल अयामा मिनकुम वस्सालिहीन मिन इबादिकुम व इमाइकुम, यानी जो मर्द या औरत गैर शादी शुदा है उनका निकाह कर दो, और इसी तरह से जो बादी है या गुलाम है उनमें से जो नेक है उनकी शादी कर दो। अगर ये फकीर होंगे, गरीब होंगे तो अल्लाह तबारक व ताला उन्हें इंशाअल्लाह बेनियाज कर देगा, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला ही वसत देने वाला है और जानता। तो इस आयत करीमा में अल्लाह तबारक व ताला ने वाज़े तौर पर हमें ये हुक्म पहुंचा दिया है कि जब आपके लड़के या लड़कियां शादी के काबिल हो जाए, शादी के लायक हो जाए तो उनका निकाह कर दिया जाए ताकि हालात और माहौल मुसलमानों को बिगड़ने ना पाए। और अगर वो किसी तरह से थोड़ी बहुत गुर्बत के शिकार हैं, अगर वो अल्लाह तबारक व ताला की जात पर एतमाद करके मेहनत करेंगे तो अल्लाह तबारक व ताला इंशाअल्लाह उन्हें बेनियाज कर देगा, क्योंकि सारी दौलतें अल्लाह तबारक व ताला ही देने वाला है और एक बंदे की हालत सबसे बेहतर अल्लाह तबारक व ताला ही जानता है। तो जब ये बंदा नेक ख्वाहिशात लेकर के शादी करेगा तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व ताला उसकी सारी जरूरतें जरूर पूरी करेगा। और हदीस पाक में है कि अन निकाह में सुन्नति फमन लम यामल बिसुन्नति फलैस मिन्नी, यानी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि निकाह मेरी सुन्नत से है, तो जो शख्स मेरी सुन्नत पर अमल ना करे तो वो मेरे तरीके पर नहीं है। यानी ये निकाह हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, अगर कोई शख्स इस सुन्नत से इन्हराब करे, इस सुन्नत से दूर भागे और इस सुन्नत को अदा न करना चाहे तो वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर नहीं है। तो आए मुसलमानों, ये ऐसी सुन्नत है जिसकी बुनियाद पर हमारी ख्वाहिश भी पूरी होती है, लेकिन वहीं पर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मुसलमान तरीका भी अख्तियार करता हुआ नजर आता है। तो आए मुसलमानों, कहने का मतलब यह है कि जब वक्त लड़के या लड़की का पूरा हो जाए तो उस वक्त आप ये सुन्नत अदा कर दो, इंशाअल्लाह जितना बेहतर आप मुआशरा देखना चाहते हो उतना बेहतर आपको नजर आएगा, और जितनी अच्छाइयां अपने घर में और अपने मुआशरे में देखना चाहते हो इंशाअल्लाह वो हमें जरूर हासिल होगी और हमें जरूर मिलती हुई नजर आएगी। और ये अल्लाह तबारक व तआला का करम ही है और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम उम्मत मुस्लिमा पर मेहरबानी है। एक बंदा शादी करता है तो शादी करने की वजह से वो बज़ाहिर अपनी ख्वाहिशें पूरी करता है, सबसे पहले वो औलाद चाहता है और उससे बहुत सारी चीजें एक बंदा हासिल करता है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने सिर्फ बंदे के लिए यही ख्वाहिशात नहीं रखी, बल्कि अगर एक बंदा नेक नियति से निकाह करता है, इफ़्फ़त और पाकबाज़ी हासिल करने के लिए निकाह करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी बुनियाद पर उसके आधे ईमान को भी महफूज कर देता है। ऐ मुसलमानों, अगर हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो आपको सिर्फ इतना देते कि तुम्हारी बीवी की वजह से तुम्हारी बहुत सारी ख्वाहिशें पूरी होती हैं, इसकी बुनियाद पर तुम्हारे ईमान में कोई कमी नहीं होगी। लेकिन हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इनायतों पर कुर्बान जाइए कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कौल से ये हुक्म हम तक पहुँचा दिया कि एक बंदा शादी करके यहाँ अपनी बहुत सारी ख्वाहिशें पूरी करता है, अगर अल्लाह और उसके रसूल के रजा के लिए वो निकाह करता है तो उस शादी की बुनियाद पर उसका आधा ईमान भी मुकम्मल होता हुआ नजर आता है। क्या मुसलमानों, अगर आप शादी करते हो तो नेक नियति भी रखो कि अल्लाह और उसके रसूल के रजा के लिए निकाह करो ताकि आपका आधा ईमान भी मुकम्मल हो जाए और आपकी जरूरत भी पूरी होती हुई नजर आए।
حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اذا تزوج العبد فقد استكمل نصف الدين فليتق الله في النصف الباقي, یعنی جب بندہ نکاح کرتا ہے تو اپنے آدھے دین کو مکمل کر لیتا ہے, اب اسے چاہیے کہ باقی آدھے دین میں وہ اللہ سے ڈرتا رہے. اے مسلمانوں, اس حدیث پاک میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ہمیں واضح طور پر ارشاد فرما دیا کہ ایک بندہ اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے اگر نکاح کرتا ہے تو اس کا آدھا ایمان محفوظ ہو جاتا ہے, اس کا آدھا دین مکمل ہو جاتا ہے. اب اسے چاہیے کہ وہ نماز کی پابندی کرے, اب اسے چاہیے کہ وہ روزہ رکھے, اب اسے چاہیے کہ اپنے والدین کی صحیح طریقے سے تعظیم و توقیر کرے, اب اسے چاہیے کہ اپنے اولاد کی صحیح طور پر تربیت کرے, اور اس طرح سے جتنے احکام اس پر لاگو ہوتے ہیں وہ اسے مکمل کر لے, انشاءاللہ اس کا پورا ایمان مکمل ہو جائے گا. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پر کرم ہے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم پر مہربانی. اور معاشرے میں دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں, ایک تو وہ لوگ جو شادی کر سکتے ہیں اور دوسرے وہ لوگ جو شادی کرنے کی قدرت نہیں. مذہب اسلام میں کوئی ایسی سچویشن نہیں ہے جس کو ہینڈل کرنے کے لیے اسلام نے ہمیں بتایا نہ ہو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس کی گائیڈ لائن نہ دی ہو, اور علماء کرام نے آپ تک وہ باتیں پہنچائی نہ ہو. بس اتنی بات کی ضرورت ہے کہ ہم اس کو سنیں اور سن کر عمل کریں, انشاءاللہ سارے معاملات بہتر ہوں گے. حضرات محترم, ایک معاشرہ جس میں ایسے لوگ ہیں جو شادی نہیں کر سکتے ہیں ان کا کیا کرنا چاہیے, اور جو لوگ شادی کر سکتے ہیں ان کو کیا کرنا چاہیے, حدیث پاک سماعت کریں, بالکل آپ کو بات واضح ہو جائے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں یا معاشر الشباب من استطاع منكم الباء فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجع. یعنی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو مخاطب کرتے ہوئے فرماتے ہیں اے نوجوان, جو لوگ تم میں سے شادی کر سکتے ہیں وہ شادی کر لے, کیونکہ شادی کرنا یہ نکاح کو محفوظ کرتا ہے اور عزت و آبرو کی حفاظت کرتا ہے, اور جو لوگ شادی نہیں کر سکتے ہیں وہ روزہ رکھے, کیونکہ روزہ رکھنا ان کی خواہش کو دبا کر رکھے گا. تو اے مسلمانوں, ذرا آپ اس حدیث پر غور کرو کہ معاشرے میں عام طور سے دو طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں, ایک وہ لوگ جو شادی نہیں کر سکتے اور ایک لوگ جو ہے شادی کر سکتے ہیں. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں لوگوں کو سچویشن ہینڈل کرنے کے لیے بالکل واضح طور پر فرما دیا کہ جو لوگ نکاح کر سکتے ہیں وہ نکاح کر لے, ان کی نکاحیں محفوظ ہو جائیں گے, جو لوگ نکاح کر سکتے ہیں وہ نکاح کر لے, ان کی عزتیں محفوظ ہو جائیں گی, اور جو لوگ نکاح نہیں کر سکتے ہیں, قدرت نہیں رکھتے ہیں, وہ لوگ روزہ رکھیں, یہ خواہش کو دبا دے گی کہ ان کی عزت محفوظ رہے گی, ان کی نگاہیں محفوظ رہے گی. اے مسلمانوں, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے فرمان کے ذریعے ہم مسلمانوں کو ایسا سسٹم دے دیا ہے, اگر ہم اس کو فالو کر لیں صحیح طریقے سے تو انشاءاللہ ہمارے معاشرے میں بے حیائی نہیں پائی جائے گی, ہمارے معاشرے میں زنا کاری نہیں پائی جائے گی, ہمارے معاشرے میں جو بے عزتی کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے وہ چیزیں کبھی ہمارے سامنے نہیں آئیں گی. شرط یہ ہے کہ مسلمانوں, ہم حدیث پاک کے مطابق, قرآن و سنت کے مطابق عمل کرنا شروع کر دیں, انشاءاللہ ہمارے درمیان سے بے حیائی بالکل ختم ہوتی ہوئی نظر آئے. آج ہم معاشرے کا جائزہ لیں تو اصل سبب یہی نظر آتا ہے کہ وقت پر لڑکے یا لڑکی کی شادی نہیں ہوتی, اور جو لوگ شادی نہیں کر سکتے ہیں وہ لوگ روزے وغیرہ کا اہتمام نہیں کرتے, جن کی بنیاد پر ان کا نفس ان کے کنٹرول میں نہیں ہوتا, اور بہت ساری خرابیاں ہمارے درمیان وجود میں آتی ہیں.
तो अगर इस हदीसे पाक की रोशनी में देखें तो दोनों सिचुएशन को हैंडल करने के लिए हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बिल्कुल वाज़े पैगाम दे दिया। अगर हम इसको फॉलो करें, इसकी इत्तबा करें, उसको अमली जिंदगी में अपनाएं तो इंशाअल्लाह हमारे दरमियान से बहुत सारी बेजाइयां और खराबियां बिल्कुल दूर होगी। और आमतौर से शादी लोग दौलत सरवत और इज्जत और हिस्सो नसब की बुनियाद पर, लेकिन अगर देखा जाए तो एक मुसलमान को शादी दौलत और सरवत और इज्जत की बुनियाद पर नहीं करनी चाहिए, बल्कि उसे ये देखना चाहिए कि लड़का दीनदार है या नहीं, लड़की दीनदार है या नहीं। क्योंकि लड़का अगर दीनदार होगा, अगर जो उसके पास दौलत बहुत ज्यादा है, तो आपकी बेटी को जैसे आप चाहते हैं इज्जत आबरू के साथ, आप लड़की लेके आते हो अगर वो दीनदार है तो आपके पूरे घर को सही तरीके से वो संभालेगी और आपके बच्चे की सही तरीके से तरबियत भी करेगी। लेकिन आजकल माहौल क्या है, आमतौर से लोग यही ढूंढते हैं कि दौलत वाला हो, सरवत वाला हो, और ताकि उसके जरिए जहेज में हमको गाड़ियां मिल जाए और पैसे मिल जाए, दुनिया भर के पता नहीं क्या क्या सोचते हैं। लेकिन मुसलमानों, मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये दौलत कभी ना कभी खत्म हो जाएगी, ये हस्बो नसब कभी ना कभी मादूम हो जाएगा, खूबसूरती कभी ना कभी खत्म हो जाएगी। लेकिन अगर आपने इज्जतदार लड़की जो बाशरा है, नेक है, नेक सीरत है, ऐसी लड़की लाए हैं तो उसकी बुनियाद पर आपकी नस्लें तरबियत पाएंगी जो आइंदा तवील जमाने तक आपकी इज्जत और आबरू की हिफाजत करेंगे। ये पैसे कभी भी खत्म हो सकते हैं, लेकिन आने वाली लड़की और जिस लड़के को आपने अपनी लड़की दी है, अगर वो नेक है तो इंशाल्लाह रहती दुनिया तक उसकी नस्लें आपकी इज्जत और वकार को जरूर महफूज रखेंगी और उनकी इज्जत की हिफाजत करने की कोशिश करेंगे। हदीस सुनने से पहले एक बार दूसरे पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सलातो व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह। दीनदारी के पहलू को जो हमने तरजीह दी है वो कोई मैंने अपने तरफ से नहीं कहा, बल्कि हुजूर आप हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनसे हम मोहब्बत करते हैं और उनके नक्शे कदम पर मोहब्बत के साथ हमें चलने की भी कोशिश करनी चाहिए, उन्होंने इसको तरजीह दी है तो हम मुसलमानों पर भी लाजिम है कि जिनसे हम मोहब्बत करते हैं उनकी बात को तरजीह दें और उसी को एक्सेप्ट करें और उसी को कबूल करें। हदीस समाज पर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, तुम कहल मरा ले अरबा ले मालिहा वले हसबिहा वले जमालिहा वले दीनिहा फज फर बेजात दीन फर बतेगा। औरतों से चार चीजों के बुनियाद पर शादी की जाती है, एक तो उनके माल की बुनियाद पर, दूसरे उनके हसब व नसब की बुनियाद पर, और तीसरे उनकी खूबसूरती की बुनियाद पर, और चौथे उनकी दीनदारी की बुनियाद। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दीनदार औरत को मजबूती से पकड़, यानी अगर आपको दीनदार औरत मिल जाती है तो सारी चीजों को छोड़ दो और उसी को मजबूती से पकड़ लो। अगर आप दौलत को तरजीह दे देते हो, दीनदारी को छोड़ देते हो, या हसब नसब को तरजीह दे देते हो और दीनदारी को छोड़ देते हो, या खूबसूरती को तरजीह दे देते हो और दीनदारी को छोड़ देते हो, तो आपका नुकसान होगा। इसी को तरबत लदाख से हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताबीर की है। तो ये चार चीजें हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे सामने रख दी और ये बताया कि इन चारों चीजों में से दीनदार औरत को तरजीह दो। क्यों ऐसा है? इसलिए कि अगर औरत दीनदार होगी तो बच्चा जब पैदा होता है तो सबसे पहली दर्शगाह माँ की गोद होती है, और हमें अच्छा बच्चा चाहिए, तरबियत याफ्ता चाहिए, नेक चाहिए, असाले चाहिए। ये उसी सूरत में होगा जब आपके घर में जो औरत आई है वो नेक होगी, साले होगी, पारसा होगी, तभी ये
सारी चीजें आपको हासिल होंगी, वरना ये चीजें आपको हासिल नहीं होंगी। ऐ मुसलमानों, हमें और आपको चाहिए कि अगर दौलत मिल जाए तो ठीक है, हस्ब नसब मिल जाए ठीक है, और खूबसूरती मिल जाए तो ठीक है, लेकिन उसके साथ दीनदारी को आप जरूर लाइए। अगर दीनदारी मिलती है तो आप तरजीह दे करके दीनदारी को कबूल कीजिए, लेकिन अगर दीनदारी के मुकाबले में हस्ब नसब नहीं है, दौलत नहीं है, खूबसूरती नहीं है, तब भी आप दीनदारी को तरजीह दीजिए, क्योंकि यही वो चीज है जो आपके मुआशरे को, आपके मुआशरे में आपकी नस्लों को जिंदा रखेगी और ऐसी जिंदगी रहेगी जो आपको कभी मिलने वाली दूसरों से। तो हमने जो लड़का या लड़की के इख्तियार करने का पेटेंट रखा है वो शरीयत इस्लामिया के मुताबिक नहीं है। हम ये नहीं कहते हैं कि आप दौलत वाले आदमी को ना ढूंढिए, हम ये नहीं कहते हैं कि आप हस्ब नसब वाले को ना ढूंढिए, हम ये नहीं कहते हैं कि आप खूबसूरत लड़की को ना ढूंढिए, ढूंढिए, फितरत है इंसान की, लेकिन ऐसा ना करिए कि बिल्कुल दीनदारी को छोड़ दीजिए और जो आप लड़की लाई है बिल्कुल दुनिया की, ऐसा ना करिए, बल्कि इन सारी चीजों के साथ दीनदार मिल जाए तो बहुत बेहतर है, वरना कम से कम उसको दीनदार होना चाहिए। अरे आप ऐसी दौलत लेके क्या करोगे कि आपका बच्चा सही तरीके से परवरिश ना पाए, आप ऐसी दौलत लेके क्या करोगे कि आपकी इज्जत सलामत ना रहे, आप ऐसे हस्ब नसब और खूबसूरती लेकर क्या करोगे इसकी बुनियाद पर आपकी इज्जत पर सवालिया निशान कायम हो जाए। अरे मुसलमानों, वो काम करिए इसकी बुनियाद पर आपकी इज्जत सलामत रहे, आपका वकार सलामत रहे, और आपकी नस्लें जैसी आप चाहते हैं वैसी आपकी नस्लें परवरिश पाए, और ये उसी सूरत में होगा जब सारी चीजों के साथ औरत या लड़के के अंदर आप नेकियां तलाश करना चाहिए। लेकिन आमतौर से आजकल ऐसा नहीं हो रहा, जिसकी बुनियाद पर हम जो चीजें चाहते हैं वो चीजें हमें हासिल नहीं होती। एक बात बता, क्या सिर्फ इंसान सोचने से या चाहने से कोई चीज हासिल कर सकता? आप कमाने जाते हो, अगर यही है तो आप घर में बैठे रहो, सिर्फ सोच लो कि हम क्या दौलत कमा लेंगे तो आप कमा लेंगे ना, सोचने से अगर बात पूरी हो जाती है। कोई भी अकलमंद आदमी ये नहीं कहेगा कि सोचने से या इरादा करने से मैं वो चीज हासिल हो जाती। तो जब आप चाहते हो कि आपका मुआशरा बेहतर हो, आपकी औलाद अच्छे तरीके से तरबियत पाए, तो इन सारी चीजों के जो असबाब है उसके लिए आप कोशिश भी तो करो। कोशिश करोगे तो इंशाअल्लाह वो चीजें हासिल होंगी, और कोशिश नहीं करोगे तो वो चीजें आपको हासिल नहीं होगी। महज सोचने से, महज इरादा करने से कोई चीज हासिल नहीं होती। और नेक औरत वो औरत है जिसको तमाम चीजों पर दुनिया में अल्लाह तबारक तआला ने न जाने कितनी नेमतें हमारे लिए पैदा की, लाखों करोड़ों रुपए, अरबों खरबों रुपए, दौलत सरवत जमीन जायदाद, हर तरह की खाने पीने की चीजें पैदा की, लेकिन अल्लाह तबारक तआला ने औरत, नेक औरत तमाम चीजों पर छोड़ दी। अद्दुनिया कुल्लुहा मता व खैरुल मता अल मरा सालिह, यानी दुनिया में जितनी चीजें हैं अल्लाह तबारक तआला ने इंसान के बरतने के लिए पैदा की हैं, लेकिन उनमें से सबसे बेहतर नेक औरत है। आप जरा सोचें, अपने दिमाग पर जोर दें, अपने दिल की तरफ जरा तवज्जो करें, तो अल्लाह हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस की रोशनी में हमें यह बता दिया कि दौलत है, जमीन है, जायदाद है, खाने की चीजें हैं, सैकड़ों लाखों नेमत है, इनका हम शुमार नहीं कर सकते, लेकिन अल्लाह तबारक तआला ने इनमें सबसे जिस चीज को फौकियत दी है वो नेक औरत को फौकियत दी है। तो आप जरा सोचे कि एक नेक औरत का मुकाम क्या होगा और उसकी हैसियत क्या होगी। यकीनन इस हदीस से एक नेक औरत का मुकाम बिल्कुल वाज़ेह हो जाता है। तो हम मुसलमानों को चाहिए कि हम शादी करें तो सारी चीजें जहाँ देखते हैं वहीं पर यह भी देखें कि लड़की नेक है या नहीं, और लड़का जिसके पास हम अपनी लड़की को दे रहे हैं वो लड़का नेक है या नहीं, ताकि हमारे माशरे में बेहतर आए और अच्छाइयां पैदा हो, और जो चीजें हम तलाश करना चाहते हैं, जो ढूंढते हैं, वो हमें हासिल हो और हमारा माशरा बेहतर और सालेह हो। एक आखिरी बात,
कह करके मैं अपनी बात खत्म कर दूंगा। एक बार दूसरे पास पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सल्लम सलातु व सलाम अलैहि। आजकल जहेज मांगने का बहुत रिवाज है, ऐसा नहीं होना चाहिए। कोई भी हो किसी का भी मांग जहेज नहीं मांगना चाहिए, क्योंकि ये पहली रिश्वत में तो गुनाह है और ये रिश्वत है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं पर राशि वल मुर्तशी खिलाफ, रिश्वत लेने वाला और रिश्वत देने वाला दोनों जहन्नमी। अब कोई शख्स अगर शादी करता है और अपने आप के साथ में जहन्नमी भी बनाता है इसका क्या होता है? एक तरफ आप सुन्नत अदा कर रहे हैं और दूसरी तरफ हराम काम करके आप अपने आप को जहन्नमी बना रहे हैं। यकीनन ये शरीयत इस्लामिया के बिल्कुल खिलाफ है। एक मुसलमान को कतरन किसी से भी जहेज नहीं मांगना चाहिए। आप और हम सभी जानते हैं कि एक माँ बाप अपनी लड़की को हर चीज अपनी कुव्वत के मुताबिक वो देने की कोशिश करे। शायद ही कोई ऐसा माँ बाप हो कि वो अपने लड़की को हर चीज ना देना चाहे अपनी कुदरत के मुताबिक। जो माँ हो और जो बाप होते हैं उनको इसका बिल्कुल एहसास होगा पूरे तरह से कि वो सोचते हैं कि बेटी हमारे घर से जा रही है तो हम उसे अपनी कुदरत के मुताबिक जो भी दे सकते हैं। तो जब माँ बाप अपनी बेटी के लिए इतनी कुर्बानियां दे रहे हैं उसके बाद अब जहेज मांगने या मुतालबा करने का क्या होता है? इसका मतलब यह है कि आप ताकत से ज्यादा उन पर फोर्स कर रहे हैं। जब अपने ताकत के मुताबिक आपको सारी चीजें दे रहा है अब आप उस पर प्लस पॉइंट कर रहे हो, चाहे गाड़ी मांग करके या पैसे मांग करके या जमीन जायदाद मांग करके, तो इसका मतलब यह है कि उसके कुदरत से ज्यादा आप उसको फोर्स कर रहे हैं और ये चीज शरीयत इस्लामिया में जायज नहीं है, नाजायज है, हराम है कि एक मुसलमान को आप बिला वजह जब वो देना नहीं चाहता तो आप सिखो उसकी मर्जी हो तो देगा, उसकी मर्जी नहीं होगी तो नहीं देगा। तो कहने का मतलब ये है कि आप शादी कर रहे हैं तो शादी के आड़ में आप गुनाह करने की कोशिश ना करें। और एक बात ये भी बता दूं कि लड़की को जो माँ बाप परवरिश करते हैं, बचपन से खिलाते हैं पिलाते हैं, उसको जवान करते हैं, इससे बड़ी बड़ी कुर्बानी एक लड़की वाले के लिए क्या हो सकती है कि जिसको बचपन से खिलाया पिलाया बड़ा किया परवरिश किया अपने घर से अलविदा करके वो आपके हवाले कर दे रहे हैं। ऐ मुसलमानों, मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस्लाम में माँ बाप ने जिस लड़की को आपके हवाले किया है और बचपन से जिसको परवरिश की है और ऐसी तरबियत की है मोहब्बत के साथ उसे पाला है अब उसे आपके हवाले कर दिया तो इससे बड़ी कोई कुर्बानी इस दुनिया में हो ही नहीं सकती। एक माँ बाप का अगर पास चले तो लड़की को कभी दूसरे के घर नहीं भेजेंगे, मगर ये इस्लाम का कानून है, इस्लाम का निजाम है कि जिसकी बुनियाद पर एक माँ बाप कबूल करते हैं और अपनी लड़की को दूसरे के हवाले करते हैं। तो जब ये माँ बाप इतनी बड़ी कुर्बानी आपके लिए दे रहे हैं और लड़की आपके हवाले करते हैं तो मैं ये कहता हूँ मुसलमानों, आपका कोई हक नहीं बनता है कि लड़की वाले से आप जहेज का मुतालबा करें, लड़की वाले से आप पैसे का मुतालबा करें, लड़की वाले से आप गाड़ी का मुतालबा करें, लड़की वाले से आप जमीन का मुतालबा करें। अगर कोई भी मुसलमान ऐसा करता है तो यकीनन उसका जमीर मर चुका है, क्योंकि लड़की देने के बाद और तमाम चीजें सहूलियात एक बाप को अपनी लड़की को देने के बाद मुतालबा करने का कोई मतलब ही नहीं होता। ऐ मुसलमानों, हमें इस तरीके कार से बात आना चाहिए कि हम सुन्नत नबी ना करें और कोई गुनाह ना करें, ताकि इस तरह से हमारी शादी बिल्कुल परफेक्ट हो और मुकम्मल हो और शरीयत के दायरे में होकर बेहतर हो और अच्छा अंजाम दे। लेकिन आज हमारा और आपका मामला जिनको गरीब है कि कदम कदम पर हम जहेज मांगते हैं, गाड़ियां मांगते हैं, बल्कि एक मरतबा इसी गाँव का मामला बाराती वाले आए थे, गाड़ी उनको मिली बाइक। अब दो लोग खड़े हुए जो बाराती वाले कह रहे हैं कि गाड़ी तो दे दिया लेकिन डिग्गी नहीं दिया और ही नहीं, ये हालत है। मतलब आप शादी कर रहे हो कि खरीद रहे हो? इस तरह का मिजाज आपको नहीं बनाना चाहिए। आप अल्लाह और उसके रसूल की रजा के लिए
शादी की है, अल्लाह तबारक व तआला ही दौलत के दरवाजे खोलेगा। शादी की बुनियाद पर आपके हालात बेहतर नहीं हो सकते। अगर आपके हालात बेहतर होने हैं तो आपकी कोशिश से, आपकी मेहनत से, आपकी लगन से होंगे। आप ये सोचें कि जहेज की बुनियाद पर हमारी इज्जत बन जाए, जहेज की बुनियाद पर हमें वकार मिल जाए, जहेज की बुनियाद पर हमारा मुस्तकबिल संवर जाए, तो एक खाम ख्याली है। अगर आपको संवरना है तो आपकी कोशिश की बुनियाद पर संवरना है, आपको अपनी मेहनत की बुनियाद पर संवरना है, और आपके लगन और तंदुकाविश की बुनियाद पर आपको संवरना है। वही अंजाम, ये सारी चीजें आप इसको इस्तेमाल करें और सुन्नत नबी के मुताबिक भी शादी करें, और जो सुन्नत नबी के मुताबिक शादियां नहीं है उससे आप एराज करें, उससे बचें। जहेज की बुनियाद पर न जाने कितनी लड़कियां अपने घर बैठी हैं, उसकी बुनियाद पर उनकी शादी नहीं होती। और जब माँ बाप ऐसे गरीब जो होते हैं, शादी का मौका आता है तो कहीं घर की गिरवी पे रख देते हैं, कहीं जमीन की गिरवी पे रख देते हैं, तमाम तरह के हादसा हमारे सामने आते हैं, कहीं फांसी तक का भी मामला पहुंच जाता है। अरे मुसलमानों, अगर हमने अपने मुसलमान भाई के लिए ऐसे माजरा क्रिएट किया है तो यकीनन हमें उसका नुकसान जरूर पहुंचेगा, चाहे दुनिया में पहुंचे या आखिरत में पहुंचे। तो अरे मुसलमानों, हमें कभी भी ऐसा माजरा ना तो बनाना चाहिए और ना ही ऐसे माजरे को क्रिएट करना चाहिए कि जिसकी बुनियाद पर हमारा मुसलमान भाई परेशान होता हुआ नजर आए, हमारा मुसलमान भाई बिल्कुल उसकी हालत बिगड़ क्यों हो जाए। हमें कभी ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें तो शादियां ऐसी करनी चाहिए कि बिल्कुल आसानी से एक माँ बाप अपने लड़की को विदा कर दे और उनके माथे पर शिकन लगना है। जिस वक्त हमने ये माहौल बना दिया, इंशाल्लाह हमारी लड़कियां किसी घर में इंशाल्लाह बैठी हुई नजर नहीं आएंगी। तो ऐ मुसलमानों, हालात जो हमने या हमारे माशरे ने बनाया है, हमें और आपको मिलकर उसको बदलना होगा और उसको खत्म करना होगा, ताकि वहाँ माहौल हमारे माशरे का और हम मुसलमानों का बेहतर हो, और एक लड़की का खुशी दूसरे घर जाए, और एक माँ बाप बखुशी अपनी लड़की को अलविदा करे और उनके माथे पर शिकन। तो बहरा बातें तो बहुत है, बहुत जगहों पर लोग गाना बाजा करते हैं, औरतें गाती हैं, ये भी गुनाह है। और बहुत जगहों पर लोग सोचते हैं कि शादी कर लिए तो एक ही दो लड़का हो, उससे जायद ना हो, ये भी शरीयत के खिलाफ है। और इसी तरह से लोग शादी से पहले मोहब्बत का ढोंगर चाहते हैं या मोहब्बत का मामला करते हैं, इसको भी बंद करना चाहिए। अगर किसी लड़के को कोई लड़की पसंद ही है तो अपने माँ बाप से जाकर कह दे, ज्यादा बेहतर यही है। अगर उनको पसंद आएगा तो शादी का मामला हो जाएगा, हालात बिगड़ेंगे नहीं, खराब नहीं। और शादी की बुनियाद पर जो मोहब्बत होती है, हदीस की रोशनी में कि शादी की तरह दो मोहब्बत करने वालों को कभी कभी लम युरल मुतहा बैन मिसल निकाह, निकाह की तरह दो मोहब्बत करने वाले को कभी नहीं देखा गया। आप जरा सोचे, इस लड़की को एक लड़का नहीं जानता, इस लड़के को एक लड़की नहीं जानती है, एक शादी की बुनियाद पर, एक सुन्नत नबी की बुनियाद पर जवानी से लेकर बुढ़ापे तक उसी एक मर्द और एक लड़की के साथ अपनी पूरी जिंदगी गुजार देती है। क्या इस तरह की मोहब्बत है कभी कहीं मिलेंगी? यकीनन आप तलाशते रहिए, ढूंढते रहिए, आपको नहीं मिलेगी। शादी से पहले जो मोहब्बत का मामला होता है, आमतौर से जिना पर जाकर उसकी इंतहा होती है और जिनाकारी पर जाकर उसका इख्तिताम होता है। ऐसी मोहब्बतों को आप छोड़ दो और शादी की बुनियाद पर जो मोहब्बत पैदा होती है उसी को बरकरार रखो, उसी को इंशाअल्लाह हमारा मुआशरा हमेशा सालेह और बेहतर और अच्छा होगा। और जिस तरह से हम अच्छाइयां अपने माहौल में देखना चाहते हैं, अपने मुआशरे में देखना चाहते हैं, इंशाअल्लाह वो हमें जरूर मिलेगी। अल्लाह तबारक व तआला हमें सुन्नत नबी के मुताबिक निकाह करने की तौफीक अता फरमाए, और हर गुनाह से खुसूस निकाह में किसी तरह के गुनाह से महफूज रखे, मामूल रखे, और हमारे माशरे को साले और बेहतर बनाए। बोलने में कोई गलती हुई तो अल्लाह तबारक व तआला उसे माफ़ फरमाए। आमीन।